बात करें होम रेमेडीज़ गले की खराश के लिए और खांसी के लिए, तो उसमें एक ग्लोव्स आता है, यानी कि जो लौंग होता है ये हर किसी के किचन में ज़रूर होंगे और इससे आप खांसी को आराम दे सकते हैं, रिलीफ मिल सकता है। और गले में जो पेन हो रहे हैं, सोर थ्रोट हो रहा है, उसमें भी काफ़ी रिलीफ मिलेगा। साथ ही साथ आपके जो टीथ में पेन होते हैं, टूथेक होते हैं, उसमें भी ये बहुत ही बेनिफिशियल रिजल्ट्स देती है। तो ग्लोव्स जो लौंग होता है बहुत ही बेनिफिशियल्स है आपके हेल्थ के लिए, सोर थ्रोट के लिए, कफ के लिए, तो इससे आप जो है बेनिफिट्स रिजल्ट्स पा सकते हैं। तो ग्लोव्स की